गाइस, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम लोग ने आज बरबट्टा पूरा इतना तोड़ा है। ये हम लोग का बरबट्टा है और इसे आज हम लोग को 1.5 घंटा हो गया तोड़ते हैं और 1.5 घंटा में हम लोग एक बोरिया ये भर दिए पूरा तोड़ के। और ये अभी एक बोरिया गया है मार्केट में बेचाने के लिए। अब तब ये भी अब जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये सब बरबट्टा है हम लोग का, यहीं से तोड़े हैं। इधर रखा हो, इधर रखा। तो वीडियो अच्छा लगे हो गाइस तो वीडियो को लाइक करें।